तो मैं आज बनाने जा रहा हूँ ये वाला मंदिर जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो मैं तैयार होकर आ गया काम में और काम स्टार्ट कर दिया सुबह 9 बजे। तो सबसे पहले मंदिर का ऑर्डर आया था, तो इसका CNC जो आगे में जो डिज़ाइन है मैं उसको कटवाने दे दी हूँ, वो कट रहा है। तब तक मैं ये मंदिर बना देता हूँ। और ये मंदिर का साइज़ है 4 बाई 2.5 और इसमें लाइट वेट पूरा कंप्लीट लगेगा, जो आपको दूसरे ब्लॉग में देखने मिलेगा। और देखने के लिए सब्सक्राइब कर लें। और इसके बाद फिर डबल बेड भी बनाना है मेरे को, और ऐसा फर्नीचर वाला मिनी ब्लॉग मैं डेली अपलोड करूँगा, तो देखने के लिए सब्सक्राइब